हे व्हाट्स अप यूट्यूब, दिस इज शिवम एंड यू आर वाचिंग सर्किट गुरु। सो गाइस, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे ब्रेडबोर्ड के ऊपर एक bc547 से एम्पलीफायर बना सकते हैं। सो close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. चलिए फ्रेंड्स, का एक बार चेकअप कर ले। चेकअप करने के लिए हमें इसे 5 से 6 वोल्ट दे देनी है, तो मैं यहाँ पे सिंपली दे देता हूँ। और यहाँ पे हमें जो ये इसका स्पीकर की वायर है, हमें यहाँ पे जो ये पॉजिटिव वायर लगा देनी है। मैं यहाँ पे 5 वोल्ट दे रहा हूँ। और ये जो ग्राउंड की वायर है, हमें जो ये ग्राउंड का है टर्मिनल जहाँ पे हमने ऑक्स दी थी, हमें वहाँ दे देनी है। तो आप सुन सकते हैं कुछ हमिंग, मतलब ये सर्किट स्टार्ट हो चुका है। स्टार्ट करने के लिए मैं यहाँ पे सिग्नल दे देता हूँ इसे। आप देख सकते हैं जो स्पीकर चालू हो चुका है। देख सकते हैं आप, कोई वायर नहीं आ रही है। सो फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी अच्छा प्लेस है। तो गाइस, बस आज की वीडियो में इतना ही। और अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर दीजिए। और साइड में नोटिफिकेशन बेल आएगी, उस पर क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो अगर आपको कुछ भी सवाल पूछना हो तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। इसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बाय बाय, टेक केयर और सब्सक्राइब।